Hey everyone, welcome back. My name is Pooja Rawat and this is our ARD Static MCQ series. So in the previous session, we have discussed questions related to the soil science and the plant nutrients. And in today's session, we'll be discussing questions related to agrometeorology. Alright, so before we begin, all those people who are here for the first time, do subscribe to our channel and press this bell icon. You can also join our Telegram group wherein you can post your queries and you'll be updated with the upcoming videos and the exam notifications. Alright, so let us begin our session. This is the first question and it says maximum ozone concentration is found in these are the atmospheric layers. Alright, so I'm sure you must be knowing that in the atmosphere we have different layers based on the height. All right, so we have troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere. All right, so the correct answer here is the stratosphere. So ozone layer ki agar hum baat karein, ya ozone concentration ki agar baat karein, to the maximum concentrations occur between 30 to 60 kilometer. All right, from the earth surface ki hum baat karein, if this is the earth, यहां से 30 किलोमीटर ऊपर आप जाएंगे एंड अप टू 60 किलोमीटर. सो मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेशन ओजोन का जो होगा आपको इस पर्टिकुलर लेयर में मिलेगा, इस पर्टिकुलर हाइट में मिलेगा एंड दिस हाइट कोइंसाइड्स विद द स्ट्रेटोस्फेयर. ऑलराइट, सो वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट दीज लेयर्स इन द अपकमिंग स्लाइड्स. ऑलराइट, सो रिमेंबर दैट द मैक्सिमम ओजोन कॉन्सेंट्रेशन इज फाउंड इन द स्ट्रेटोस्फेयर एंड दिस ozone layer is basically very important for the survival of species on the earth because it absorbs all the harmful UV rays. Alright, so this is the importance of the ozone. Let's move forward to the next question. Which atmospheric layer is called the seat of photochemical reaction? Alright, the seat of photochemical reaction. Ab photochemical reactions kya hoti hai, pehle to yahi pata hona chahiye, right? So these are the chemical reactions which are basically induced or I would say initiated by absorbing sunlight. Okay, so these chemicals or elements that are found in these in this layer, they basically absorbs the energy from the radiation, sunlight radiation. All right, and then the chemical reaction started here. Here the correct answer is stratosphere. ठीक है, तो stratosphere को हम बोलते हैं seat of photochemical reaction क्योंकि यही एक layer है जहाँ पे आपका ozone सबसे ज़्यादा है और इसी layer में आपको क्या होता है, oxygen molecules है, ozone molecules है, then you have oxygen atom. और यहाँ पे क्या होता है, जब sunlight और UV rays absorb होती है, radiation, sunlight radiation absorb होता है, you will find the dissociation of this oxygen molecule into different oxygen atom, the elemental oxygen atom, and then they again strike with the oxygen molecule and they form ozone. Right, so this is the continuous process jisme oxygen molecule or ozone molecule ka dissociation hota rehta hai and then they combine together and they form the ozone molecule. So the basic fundamental requirement for the initiation of this chain reaction is the absorption of sunlight. Alright, so that's why this layer is known as the seat of photochemical reaction. Also remember that troposphere ko hum kya bolte hai? This is the layer where most of the atmospheric conditions jise hum bolte hai, cloud formation, rainfall wagera jo hoti hai, isi layer mein hoti hai. ठीक है, इसको ट्रोपोस्फेयर बोलते हैं, इसको बोलते हैं सीट ऑफ वेदर फिनोमिनन. ठीक है, सीट ऑफ वेदर बोलते हैं. सो दीज आर द डिफरेंट लेयर बेस्ड ऑन डिफरेंट हाइट्स. सो द लोएस्ट लेयर इज द ट्रोपोस्फेयर. ठीक है, सो दिस इज द सीट ऑफ वेदर फिनोमिनन. यहाँ पे सारा क्लाउड फॉर्मेशन, रेनफॉल, विंड, सर्कुलेशन सब यहीं पर हो रहा है. ठीक है, जो कि हम एक्चुअली ह्यूमन स्पीशीज या ये बोली किसी भी तरीके की स्पीशीज़ के सर्वाइवल के लिए जो फैक्टर्स, क्लाइमेटिक फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं क्रॉप प्रोडक्शन को या सर्वाइवल ऑफ एनी स्पीशीज इज ऑल ड्यू टू दिस लेयर ट्रोपोस्फेयर. ठीक है, द हाइट वेरीज. सो आपको देखेंगे अगर आप पोलर रीजन में द हाइट इज़ वेरी लेस. ठीक है, इक्वेटर में देखेंगे तो इट रेंजेस अराउंड 18 किलोमीटर्स तक.
बिकॉज ऑफ द कन्वेक्शन. तो इक्वेटर पे क्या होता है, डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है, बहुत ज़्यादा हीट होती है, ठीक है. तो इवेपोरेशन होता है, इसकी वजह से क्या होता है, विंड का वर्टिकल मूवमेंट होता है, कन्वेक्शन के थ्रू वर्टिकल मूवमेंट होता है. कन्वेक्शन से क्या होता है, बेसिकली लोअर लेयर के हीटिंग से आपकी उसके ऊपर वाली लेयर हीट होती है, देन उसके ऊपर वाली लेयर हीट होती है, और जब भी एयर वार्म होती है तो क्या होती है, लाइट हो जाती है, एंड देन इट असेंड्स अपवर्ड्स. लाइक दैट्स वाई आपको इक्वेटर पे जो स्ट्रेटोस्फेयर की हाइट होती है, दैट रेंजेस अप टू 18 किलोमीटर्स. और पोलर रीजन में क्या होता है, जैसे कोलर रीजन होता है ना, तो यहाँ पे एयर जो होती है बहुत कोल्ड होती है, डेंस होती है, तो इसकी जो टेंडेंसी होगी वो क्या होगी, ऊपर उठने की नहीं होगी, इट विल हैव अ टेंडेंसी ऑफ डिसेंडिंग डाउनवर्ड्स, ठीक है. तो एयर क्या होगी, डाउनवर्ड डिसेंड करके, दैट्स वाई यहाँ पे जो स्ट्रेटोस्फेयर की हाइट होती है, दैट इज़ वेरी सॉरी ट्रोपोस्फेयर की हाइट इज़ वेरी थिन, और यहाँ पे जो ट्रोपोस्फेयर की हाइट होगी इक्वेटर पे, दैट वुड बी वेरी लार्ज. टेंडेंसी क्या होती है, टेम्परेचर को अगर हम देखें, जैसे जैसे ऊपर आप जाओगे हाइट एटमोसफेयर में, जैसे जैसे आप ऊपर जा रहे हैं, ठीक है, वैसे वैसे क्या हो रहा है, टेम्परेचर रिड्यूस हो रहे हैं. कैन यू सी दैट, अगर ये हाइट है फॉर एग्जाम्पल, इस पे टेम्परेचर है आपका -20 डिग्री सेल्सियस, फिर अगर आप इस हाइट पे जा रहे हैं तो यहाँ आपका टेम्परेचर क्या है, अराउंड -50 डिग्री सेल्सियस. दैट मीन्स आप जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं आपका जो टेम्परेचर है वो वैसे वैसे रिड्यूस हो रहा है. इस ट्रोपोस्फेयर के बाद आपका एक लेयर आती है ट्रोपोपॉज, तो दिस इज़ अ वेरी थिन लेयर, और यहाँ पे क्या होता है, ट्रोपोपॉज एक बेसिकली कॉन्स्टेंट, यहाँ पे देखिए आपको विंड या फिर टेम्परेचर होगा वो कॉन्स्टेंट होगा ट्रोपोपॉज पे. सो दिस इज़ अ ट्रांजिशन जोन बिटवीन द स्ट्राटोस्फेयर एंड द ट्रोपोस्फेयर. ऑलराइट, देन वी हैव दिस लोअर स्ट्राटोस्फेयर. सो कुछ हाइट तक और अराउंड 5 किलोमीटर्स तक आपका जो टेम्परेचर होता है वो कॉन्स्टेंट रहता है. तो सडन इंक्रीमेंट नहीं होगा टेम्परेचर में, देर विल बी अ लेयर वेयर देर विल बी नो चेंज इन द टेम्परेचर, ठीक है, लोअर स्ट्राटोस्फेयर से हम बोलते हैं. एंड देन वी हैव अपर स्ट्राटोस्फेयर. सो स्ट्राटोस्फेयर में आपका क्या होता है, टेम्परेचर स्टार्टेड इंक्रीजिंग विद द इंक्रीज इन हाइट्स. तो आप जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं आपका टेम्परेचर, दिस इज योर टेम्परेचर एक्स एक्सिस पे, तो आपका टेम्परेचर क्या है, ये हाइट अगर 40 है तो यहाँ पे आप टेम्परेचर देखिए आपका बढ़ रहा है, यहाँ पे हाइट कम है तो आपका टेम्परेचर क्या है, ये कम है. सो देर विल बी एन इंक्रीज इन टेम्परेचर विद द हाइट, ठीक है. देन वी हैव स्ट्रेटोपॉज. सिमिलरली स्ट्रेटोपॉज इज द ट्रांजिशन जोन बिटवीन द मीजोस्फेयर एंड द स्ट्राटोस्फेयर. मीजोस्फेयर में अगेन योर टेम्परेचर विल ड्रॉप, राइट. सो दिस टेम्परेचर विल ड्रॉप विद द इंक्रीज इन हाइट, एंड देन वी हैव द अपर मोस्ट लेयर, दैट इज द थर्मोस्फेयर. देन देर विल मीजोपॉज, विच विल अगेन बी द ट्रांजिशन जोन बिटवीन द थर्मोस्फेयर एंड द मीजोस्फेयर. एंड थर्मोस्फेयर में अगेन आपका टेम्परेचर क्या होगा, वो इंक्रीज करेगा. सो स्ट्राटोस्फेयर में क्या होता है, आपका नॉर्मली यहाँ पे इतना ज़्यादा विंड मूवमेंट नहीं होता, ठीक है, ऑलमोस्ट डिस्टर्बेंस जीरो है यहाँ पे स्ट्राटोस्फेयर में. देयरफॉर जितना भी आपको एयरक्राफ्ट वगैरह आपको जो मूव होता है वो लोअर स्ट्राटोस्फेयर पे होता है यहाँ, ठीक है, लोअर स्ट्राटोस्फेयर में होता है. एंड ओजोन का जो कंसनट्रेशन है, दैट आई टोल्ड यू, इट बिटवीन द 30 to 60 किलोमीटर इस वाली लेयर में, ठीक है. मैक्सिमम ओजोन कॉन्सेंट्रेशन आपको क्या होगा, इस वाली लेयर में मिलेगा, यानी कि मीजोस्फेयर का भी लोअर पोर्शन एंड स्ट्राटोस्फेयर का मिडिल पोर्शन 30 to 50 plus 50 to 60, इस वाले रेंज में आपको क्या होगा, ओजोन कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा मिलेगा. ऑल्दो ऐसा नहीं है कि ओजोन यहाँ लोअर स्ट्राटोस्फेयर या ट्रोपोस्फेयर में प्रेजेंट नहीं होता, बट बहुत ही माइन्यूट परसेंटेज में, अराउंड 5 to 10% ही ओजोन जो होगा आपको लोअर लेयर्स में देखने को मिलता है. एंड ट्रोपोस्फेयर में जो भी ओजोन होता है, दैट इज़ मेनली ड्यू टू द ह्यूमन पॉपुलेशन, एंथ्रोपोजेनिक पॉपुलेशन, ओ सॉरी नॉट पॉपुलेशन, पोल्यूशन, ठीक है. तो एंथ्रोपोजेनिक पोल्यूशन की वजह से ओजोन फॉर्मेशन होता है लोअर लेयर्स में, एंड मेजॉरिटी आपका अपर स्ट्राटोस्फेयर में, बट यू विल ऑल्सो फाइंड दिस ओजोन कॉन्सेंट्रेशन इन द मीजोस्फेयर. राइट, सो दिस वॉज अबाउट द एटमोस्फेरिक लेयर्स. नाउ मूविंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू विद रिस्पेक्ट टू द क्लासिफिकेशन ऑफ क्लाउड्स बाय WMO, विच इज द वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन. सो दिस हैज डिवाइडेड क्लाउड्स इंटू 4 families, राइट. सो फर्स्ट स्टेटमेंट इज फैमिली ए हैज हाई लेवल क्लाउड्स, सो दिस वन इज ट्रू. सेकेंड स्टेटमेंट इज फैमिली सी कंसिस्ट ऑफ लो लेवल क्लाउड्स जनरली इन अ रेंज ऑफ 0 to 2.5 किलोमीटर, दिस वन इज ऑल्सो ट्रू. सो WMO हैज क्लासिफाइड क्लाउड्स इंटू 4 families, A, B, C एंड D,
बेस्ड ऑन देयर हाइट एंड कैरेक्टरिस्टिक्स. सो ए जो होते हैं वो हाई लेवल क्लाउड्स होते हैं, बी आपके मिडिल क्लाउड्स होते हैं, देन सी आपके लो लेवल क्लाउड्स होते हैं, ठीक है. एंड डी में आपके बेसिकली वो क्लाउड्स होते हैं डी फैमिली में जो कि कन्वेक्शन के वजह से फॉर्म होते हैं, ठीक है. कन्वेक्शन हमने पढ़ा था कि लोअर लेयर का हीटिंग होती बिकॉज ऑफ द अर्थ रेडिएशन, जो सोलर लाइट एब्जॉर्ब करती है, सन लाइट एब्जॉर्ब करती है, उसका जब रेडिएशन होता है जिससे क्या होता है लोअर लेयर्स हीट होती हैं, जिसकी वजह से कन्वेक्शन की वजह से वो लोअर लेयर जब कॉन्टैक्ट में आती है अपर लेयर के, तो अपर लेयर भी वार्म हो जाती है, एंड देन देर विल बी एन असेंडिंग और द एयर विल असेंड अपवर्ड्स, ठीक है. तो विंड के असेंडिंग मूवमेंट की वजह से जो क्लाउड का फॉर्मेशन होता है दैट फॉल्स अंडर कैटेगरी डी. ऑलराइट, सो इट हैज़ डिफरेंट सब कैटेगरीज अंडर इट, सो विल बी डिस्कसिंग इन द नेक्स्ट स्लाइड्स. राइट, सो बोथ ऑफ दिस स्टेटमेंट आर करेक्ट, द करेक्ट आंसर वुड बी सी है. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ दिस क्लाउड्स प्रोड्यूसेस वायलेंट विंड्स थंडर स्टॉर्म्स हेल्स एंड लाइटनिंग ड्यूरिंग दिस समर. समर टाइम पे जिस क्लाउड्स की वजह से आपको थंडर स्टॉर्म लाइटनिंग वगैरह देखने को मिलती है दैट इज बेसिकली ड्यू टू cumulonimbus clouds. So these are the different categories of cloud or sub categories of the cloud in the families that were classified by WMO. So we'll be discussing about these clouds in the next slide. Now question number 5th is the range of height of cirrus clouds. So cirrus clouds belongs to the family A. All right, and family A has high level clouds, right? सो यहाँ इसमें जो करेक्ट आंसर है आपका दैट इज़ अराउंड 6 to 13 किलोमीटर. तो एवरेज हाइट मतलब 6 किलोमीटर से 13 किलोमीटर तक की रेंज में आपको सीरियस क्लाउड्स मिलते हैं, दैट इज फैमिली ए क्लाउड्स. ऑलराइट, सो दीज आर द क्लाउड्स दैट वर क्लासिफाइड बाय WMO. सो दिस ऑर्गेनाइजेशन क्लासिफाइड द क्लाउड्स अकॉर्डिंग टू देयर हाइट एंड अपीयरेंस. सो वी हैव फोर फैमिलीज, फैमिली ए बी सी एंड डी. सो आपके जो हाई लेवल क्लाउड्स हैं फैमिली ए में वो है आपके सीरो क्यूमुलस, सीरो स्ट्रैटस एंड सीरस. ओके, सो दीज अपर क्लाउड्स आर दे बिलोंग्स टू द फैमिली ए. सो बेसिकली बहुत ही थिन क्लाउड्स होते हैं, फेदरी क्लाउड्स होते हैं, बहुत ही थिन क्लाउड्स होते हैं, ट्रांसपेरेंट होते हैं और सनलाइट को द सनलाइट कैन ईजिली पास थ्रू देम. ऑलराइट, सो एब्जॉर्ब नहीं करते और बेसिकली यहाँ पे आपको रेन नहीं होगी इन क्लाउड्स की वजह से. बहुत ऊंचे होते हैं तो क्या होता है आइस क्रिस्टल्स यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलते हैं, क्योंकि हमें पता है कि जैसे जैसे हाइट बढ़ती है टेम्परेचर क्या होता है वैसे वैसे कम हो जाते हैं. और ये सारा का सारा क्लाउड फॉर्मेशन क्या हो रहा है, ट्रोपोस्फेयर में हो रहा है, ट्रोपोस्फेयर में हो रहा है. ट्रोपोस्फेयर में द टेम्परेचर डिक्रीजेज विद द इंक्रीज इन हाइट, ठीक है. तो टेम्परेचर इन्वर्जन यहाँ पे हो रहा है, इट डिक्रीजेज विद द इंक्रीज इन हाइट. तो यहाँ पे आइस क्रिस्टल्स होते हैं, बहुत ही कम टेम्परेचर होते हैं, रेन नहीं होगी इसकी वजह से. नाउ द नेक्स्ट कैटेगरी वी हैव इज द फैमिली बी. तो फैमिली बी में क्या होता है आपके मिडिल लेवल क्लाउड्स होते हैं. तो वी हैव ऑल्टो क्यूमुलस एंड ऑल्टो स्ट्राटस. राइट, सो दीज क्लाउड्स बिलोंग्स टू द फैमिली बी, मिडिल क्लाउड्स हैं. सो नॉर्मली इसकी जो रेंज होगी वो 2 to 7 किलोमीटर के बीच में होती है. राइट, द थर्ड कैटेगरी इज फैमिली सी. सो फैमिली सी में आपके आते हैं ये स्ट्राटोक्यूमुलस, स्ट्राटस एंड निम्बोस्ट्राटस. राइट, सो स्ट्राटोक्यूमुलस, स्ट्राटस एंड निम्बोस्ट्राटस आपके फैमिली सी में है, ये लो लेवल क्लाउड्स हैं. राइट, सो स्ट्राटोक्यूमुलस और स्ट्राटस नॉर्मली आपको विंटर मंथ्स में देखने को मिलते हैं और ये नॉर्मली आपको मिलते हैं हाई लैटिट्यूड वाले रीजन में. तो ट्रॉपिकल रीजन्स में ये वाले क्लाउड्स नहीं देखने को मिलेंगे, नॉर्मली आपको हाई लैटिट्यूड जो रीजन्स हैं वहाँ आपको स्ट्राटोक्यूमुलस और स्ट्राटस क्लाउड्स देखने को मिलते हैं और ओकेजनल ड्रिजलिंग होती है इसमें, यानी आपको स्टेडी रेनफॉल देखने को नहीं मिलेगी इसमें, ओकेजनल ड्रिजलिंग कैन अकर ड्यू टू दीज क्लाउड्स. ऑलराइट, सो स्ट्राटोक्यूमुलस. लेकिन निम्बोस्ट्राटस जो होते हैं दीज आर द डार्क डेंस क्लाउड्स और निम्बोस्ट्राटस से आपको क्या मिलेगी, एक स्टेडी प्रिसिपिटेशन देखने को मिलेगा, स्टेडी रेनफॉल देखने को मिलते हैं निम्बोस्ट्राटस में. दीज आर दी थिक डार्क क्लाउड्स निम्बोस्ट्राटस. नाउ द नेक्स्ट कैटेगरी वी हैव फैमिली डी एंड दीज क्लाउड्स फॉर्म ड्यू टू द कन्वेक्शन. सो आई हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस. ऑलराइट, सो देयर विल बी एन असेंशन ऑफ दीज विंड्स इन द वर्टिकल मूवमेंट. सो दिस इज अ वर्टिकल मूवमेंट ऑफ एयर एंड दीज फॉर्म दीज क्लाउड्स. सो इसमें आता है आपके क्यूमुलोनिम्बस एंड क्यूमुलस
और यही जो क्लाउड्स हैं क्यूमुलोनिम्बस, ये बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, कन्वेक्शन की वजह से इसकी हाइट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है. सो इट मे रेंज फ्रॉम 2 किलोमीटर्स टू अराउंड 12-13 किलोमीटर्स क्यूमुलोनिम्बस की हाइट. ठीक है, और ये वाले जो क्लाउड होते हैं इसके जो भी रेनफॉल होती है, द रेनफॉल और द प्रेसिपिटेशन कम्स विद द थंडर स्टॉर्म्स और द लाइटनिंग. सो क्यूमुलस एंड क्यूमुलोनिम्बस, क्यूमुलस क्लाउड की हाइट जो होती है वो थोड़ी कम रहेगी और इससे भी रेनफॉल हो सकती है, बट थंडर लाइटनिंग वगैरह जो भी होती है वो क्यूमुलोनिम्बस से होती है. एंड द हाइट ऑफ क्यूमुलोनिम्बस इज मे रेंज फ्रॉम 2 किलोमीटर टू 12 किलोमीटर. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज द वर्टिकल स्केल फॉर मैक्रो क्लाइमेट इज. नाउ क्लाइमेट क्या होता है बेसिकली, वेदर और क्लाइमेट में डिफरेंस आई होप आपको पता हो. वेदर एक तरीके से स्मॉल फिनोमिना है. So the next question we have is the vertical scale of macro climate is. See, climate किसी भी region का हम जब identify करते हैं, so it can be divided into different categories. It can be macro climate or micro climate or the meso climate. So different categories हैं climate की. So climatic condition क्या होता है, these are recorded over a very long period of time, but this climate can also be recorded for a small period of time based on the scale that you are using, right? So इसके बहुत सारे scales होते हैं based on the horizontal expansion of the region. कितने किलोमीटर का जो area है आप consider कर रहे हैं while you are identifying or recognizing the climate of a different region. Then vertical scale क्या है, for example आप वर्टिकल हाइट, यानी कि ट्रोपोस्फेयर में बेसिकली हम क्लाइमेट अपना मेजर कर रहे हैं, ये ट्रोपोस्फेयर लेयर है. सो आप कितनी हाइट तक इंक्लूड कर रहे हैं, सो इसमें स्केल आपके हॉरिजॉन्टल स्केल होते हैं. जब एक क्लाइमेट को आप आइडेंटिफाई करते हैं, देन देयर इज अ वर्टिकल स्केल एंड देन यू हैव टाइम for how many days or hours you are including or how much height you are considering and how much horizontal expansion you are considering. So these factors or these variables are included to identify the climate of a region, right? So the vertical scale of macro climate is 10 kilometer, right? So this is the table here, and these are the different types of climate: macro climate, then we have meso climate, and then we have microclimate. And the variables that are used is, or the scales that we use to identify a climate or to classify a climate, are horizontal scale, then we have vertical scale, and then we have time scale or the hours that we calculate. So macroclimate can further be divided into planetary scale or the synoptic scale. So planetary scale mein jo horizontal aapka expansion jo area aap include kar rahe hain, that can vary from 2000 to 5000 kilometer. Alright, so planetary scale, then that means कि आप बहुत बड़े एरिया को कंसिडर कर रहे हैं, 2000 to 5000 किलोमीटर. वर्टिकल स्केल जो आप कंसिडर करेंगे और वर्टिकल हाइट जो आप कंसिडर करेंगे ट्रोपोस्फेयर की, दैट वुड बी 10 किलोमीटर्स. एंड द नंबर ऑफ आवर्स दैट यू विल बी इंक्लूडिंग इज 200 to 400 आवर्स. Alright, then we have synoptic scale. Synoptic scale में horizontal variation or distance would be 500 to 2000 किलोमीटर. Vertical scale would be the same, 10 kilometer, and the time scale would be 100 hours.
देन द मीजो क्लाइमेट के लिए जो आपका हॉरिजेंटल स्केल होगा दैट विल बी 1 to 100 किलोमीटर. वर्टिकल स्केल मे वेरी फ्रॉम 1 किलोमीटर to 10 किलोमीटर एंड द टाइम स्केल मे वेरी फ्रॉम 1 to 10 आवर्स. देन वी हैव माइक्रो क्लाइमेट. तो माइक्रो क्लाइमेट का होता है बहुत छोटे से रीजन का होता है, बिल्डिंग प्ले ग्राउंड पर्टिकुलर प्ले ग्राउंड है तो उसका हॉरिजेंटल स्केल इज लेस देन 100 मीटर राइट. एंड वर्टिकल स्केल इज 200 मीटर. टाइम स्केल इज 6 to 12 मिनट्स. सो माइक्रो क्लाइमेट आप देख रहे हैं कि बहुत ही स्मॉल एरिया के लिए और टाइम के लिए कंसिडर किया जाता है. सो दिस इज डिफरेंट क्लासेस ऑफ क्लाइमेट और डिफरेंट स्केल्स ऑफ क्लाइमेट. ऑलराइट, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव क्वेश्चन नंबर 7 एंड सेज द लाइन ज्वाइनिंग द प्लेसेस हैविंग इक्वल अमाउंट ऑफ रेनफॉल इज कॉल्ड व्हाट. सो फॉर एग्जाम्पल दिस इज द अर्थ सरफेस, ठीक है, और देर आर डिफरेंट प्लेसेस विच हैव इक्वल रेनफॉल. ठीक है, एक मैप है, ये मैप मान लीजिए आप, वर्ल्ड मैप मान लीजिए. एंड देन यू आर कनेक्टिंग दीज प्लेसेस विद अ लाइन. इफ यू आर कनेक्टिंग दीज प्लेसेस विद अ लाइन हैविंग सिमिलर अमाउंट ऑफ रेनफॉल, इक्वल अमाउंट ऑफ रेनफॉल, दिस और सो दिस लाइन वुड बी नोन एज आइसो हाइट. ठीक है, सिमिलरली अगर आप किसी भी मैप में डिफरेंट प्लेसेस को एक लाइन से कनेक्ट कर रहे हैं विच हैव इक्वल टेम्परेचर, ठीक है, सो यू आर कनेक्टिंग दीज प्लेसेस विद अ लाइन विच हैव इक्वल टेम्परेचर, दीज लाइन्स वुड बी नोन एज आइसोथर्म्स. एंड आइसो बार्स क्या होते हैं, सिमिलर प्रेशर, मतलब इक्वल प्रेशर वाले जो एरियाज हैं उसको आप जब किसी पर्टिकुलर लाइन से कनेक्ट करते हैं, ये बेसिकली रिप्रेजेंटेशन होता है मैप में. सो हम क्या करते हैं, डिफरेंट एटमोसफेरिक कंडीशन और टेम्परेचर कंडीशंस को जब हम रीड करना चाहते हैं और कंपेयर करना चाहते हैं एक पर्टिकुलर मैप की हेल्प से, तो वहाँ आइसोथर्म्स और आइसो बार्स और आइसो हाइट्स का यूज होता है. ठीक है, तो ये दीज आर नथिंग बट दी इमेजिनरी लाइन्स थ्रू विच यू आर कनेक्टिंग the different places which have equal temperature or the pressure or the rainfall condition. Alright, so the answer to this question is isoheights. Isotherms जो होते हैं वो equal temperature वाले को connect करते हैं, isobar equal pressure वाले को connect करते हैं, और isoheight जो होते हैं वो equal rainfall वाली places को connect करती हैं. Alright, so next question we have is the based on the moisture deficit index, semi-arid climate has an MDI of what? सो एम डी आई, दिस इज अ मॉइस्चर डेफिसिट इंडेक्स. ठीक है, तो ICAR ने इसको अडॉप्ट किया है टू क्लासिफाई डिफरेंट रीजन्स इंटू एरिड और सेमी एरिड और ह्यूमिड, राइट. सो लेट अस डिस्कस दिस इन फर्स्ट, लेट अस अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट फर्स्ट. ऑलराइट, सो ICAR अंडर द ऑल इंडिया कोऑर्डिनेटेड रिसर्च प्रोजेक्ट ऑन ड्राईलैंड एग्रीकल्चर अडॉप्टेड दिस क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन द मॉइस्चर डेफिसिट इंडेक्स. सो दिस क्लासिफिकेशन बेसिकली डिवाइड्स द एरिया इनटू डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ लाइक एरिड, सेमी एरिड और सब ह्यूमिड एरिया. तो किसी रीजन का अगर आप मॉइस्चर डेफिसिट इंडेक्स कैलकुलेट कर लें तो यू कैन क्लासिफाई और आइडेंटिफाई वेदर दिस रीजन इज अ एरिड और सेमी एरिड रीजन. सो दिस concept was first identified with the Thornwaite and this was again modified by Mathur. This is Mathur in 1955 and this method was adopted by ICAR for classifying the climate of the region. Now MDI kaise calculate kiya jata hai? So MDI is nothing but the ratio of P minus PET upon PET. So pehle to P kya hota hai? P is the annual precipitation in centimeter. Yani ki annual average rainfall kitni इस रीजन में कितनी फॉल हो रही है, यानी कितना सेंटीमीटर रेनफॉल जो है वो रिकॉर्ड किया गया है एनुअली एक पर्टिकुलर एरिया में. इससे हमें माइनस कर देना है पीईटी विच इज द पोटेंशियल इवेपो ट्रांसपीरेशन. अब पोटेंशियल इवेपो ट्रांसपीरेशन क्या होता है, दिस इज द इक्वल और द टोटल अमाउंट ऑफ वाटर लॉस बोथ ड्यू टू इवेपोरेशन एंड ट्रांसपीरेशन. ठीक है, सो टोटल वाटर लॉस जितना भी हो रहा है ग्राउंड सरफेस से वेदर फ्रॉम इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन इज नोन एज पीईटी. तो पोटेंशियल ट्रांसपिरेशन में, लेकिन आपको ये याद रखना है कि दिस इज द मैक्सिमम इवेपो ट्रांसपिरेशन दैट कैन अकर फ्रॉम अ पर्टिकुलर फील्ड व्हेन देर इज नो लिमिट ऑन द सप्लाई ऑफ वाटर. यानी कि जो वाटर सप्लाई है वो लिमिटलेस है, राइट.
यानी कि जब आपको मैक्सिमम वाटर सप्लाई और वाटर है किसी एरिया में जितना सप्लाई किया जा सकता है, उस कंडीशन में कितना इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन लॉस होगा मैक्सिमम, दिस इज द पोटेंशियल इवेपो ट्रांसपिरेशन, ठीक है, द मैक्सिमम इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन। सो इसमें से हम इसको माइनस करेंगे, देन डिवाइड करेंगे अगेन बाय पोटेंशियल इवेपो ट्रांसपिरेशन एंड मल्टीप्लाइड बाय 100। सो दिस इज हाउ वी कैलकुलेट द एमडीआई और मॉइस्चर डिफिसिट इंडेक्स। नाउ एमडीआई के बेसिस पे दीज आर द डिफरेंट क्लासिफिकेशन। इफ योर रेशियो अकर बिटवीन 0 to 33.33, तो सब ह्यूमिड होगा, 33.33 to 66.66 तो सेमी एरिड होगा, और ग्रेटर देन 66.6 है तो आपका एरिड होगा। नाउ लेट्स मूव बैक टू द क्वेश्चन। तो सेमी एरिड क्लाइमेट क्या था आपका? सेमी एरिड क्लाइमेट का जो एम डी आई होगा और मॉइस्चर डेफिसिट इंडेक्स होगा, दैट वुड बी 33.3 to 66.6। अगर 66.6 से ज्यादा होगा तो वो एरिड हो जाएगा। द नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव इज विच साइंटिस्ट क्लासिफाइड क्लाइमेट बेस्ड ऑन द नंबर ऑफ ह्यूमिड मंथ्स। सो इन द प्रीवियस स्लाइड वी हैव डिस्कस्ड द क्लासिफिकेशन ऑफ क्लाइमेट बेस्ड ऑन द मॉइस्चर डेफिसिट इंडेक्स। नाउ वी हैव अनदर क्लासिफिकेशन ऑफ द क्लाइमेट बेस्ड ऑन द नंबर ऑफ ह्यूमिड मंथ्स, ठीक है, एंड दिस क्लासिफिकेशन वॉज गिवन बाय, ऑप्शन है आपके थॉर्नवेट, माथुर, ट्रोल और स्वामीनाथन। करेक्ट आंसर है आपका ट्रोल। तो ट्रोल ने आपको बेसिकली ये क्लासिफिकेशन दिया था क्लाइमेट का बेस्ड ऑन द नंबर ऑफ ह्यूमिड मंथ्स, ठीक है, एंड दिस क्लासिफिकेशन वॉज फर्दर मॉडिफाइड बाय इक्रीसेट फॉर इंडिया। सो ह्यूमिड मंथ क्या होता है? ह्यूमिड मंथ इज द वन हैविंग मीन रेनफॉल एक्सीडिंग द मीन पोटेंशियल इवेपो ट्रांसपिरेशन। तो हमने पता है हमें कि पोटेंशियल इवेपो ट्रांसपिरेशन क्या होता है, दिस इज द मैक्सिमम वाटर लॉस ड्यू टू इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन, ठीक है। सो ह्यूमिड मंथ आपका वो मंथ होगा जब आपकी जो एवरेज रेनफॉल होगी उस पर्टिकुलर मंथ में, दैट वुड बी मोर देन योर मीन पोटेंशियल इवेपो ट्रांसपिरेशन। तो इसके बेसिस पे क्लाइमेट क्लासिफाई किया गया है। फर्स्ट है आपका एरिड क्लाइमेट। सो अगर आपके नंबर ऑफ ह्यूमिड मंथ्स हैं वो लेस देन टू हैं, यानी कि एक पर्टिकुलर ईयर में आपके जो ह्यूमिड मंथ्स हैं दैट आर लेस देन टू मंथ्स, तो आपका एरिड होगा। इफ 2 to 4.5 मंथ्स आपके ह्यूमिड हैं तो सेमी एरिड ड्राई टाइप होगा। अगर 4.5 to 7 मंथ्स आपके ह्यूमिड मंथ्स हैं देन द क्लाइमेट वुड बी सेमी एरिड वेट, और अगर मोर देन 7 मंथ्स ह्यूमिड हैं और ह्यूमिड मंथ हैं तो वो क्लाइमेट क्या होगा? ह्यूमिड टाइप ऑफ क्लाइमेट होगा। Now the last question of today's session is which of the following factors affect the soil temperature? तो हम पूरा ये जो वेदर पैरामीटर्स पढ़ रहे हैं, डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशंस पढ़ रहे हैं, रेनफॉल वेरिएशन और टेम्परेचर वेरिएशन एंड द एटमॉस्फेरिक लेयर्स, इसका बेसिकली पर्पस क्या है? टू हेल्प इन द क्रॉप प्रोडक्शन, कि क्रॉप पैटर्न को आप किस तरीके से आइडेंटिफाई करेंगे, आप पता लगा सकते हैं कि अगर आपका इस तरीके का क्लाइमेट है तो सॉइल मॉइस्चर लॉस कितना ज़्यादा होगा, है ना, देन यू कैन अडॉप्ट डिफरेंट एग्रोनॉमिक प्रैक्टिसेस अकॉर्डिंगली। सो ये सारा का सारा जो हम वेदर पैरामीटर्स पढ़ते हैं, वेदर फोरकास्टिंग करते हैं, बेसिकली टू गेट द ऑप्टिमम प्रोडक्शन ऑफ द क्रॉप्स, ऑलराइट, टू इंक्रीज द ईल्ड। सो विच ऑफ द फॉलोइंग फैक्टर्स अफेक्ट सॉइल टेम्परेचर? ऑप्शन है आपके सॉइल रेडिएशन, विंड, इवेपोरेशन, कॉन्डेंसेशन और all of the above. So the correct answer would be all of the above. Obviously solar radiation अगर ज़्यादा होगा तो earth क्या होगी, जो soil होगी वो ज़्यादा radiation को absorb करेगी तो temperature would increase. Wind क्या होता है? Wind also, wind का काम basically temperature distribution का होता है, ठीक है, so wind will distribute the temperature. अगर आप देखो coastal region में क्या होता है, जो ocean के पास में होते हैं या large water bodies के पास वाले जो area होते हैं, वहाँ पे क्या होते हैं, sea breeze चलती हैं। सी ब्रीज क्यों चलती है? देखो यहाँ पे अगर ओशन है, वाटर है और ये लैंड है, अगर हीट कर रहा है या सोलर रेडिएशन यहाँ पे दोनों पे ही पड़ रहा है, लेकिन क्या होता है, अर्थ जो होते हैं वो जल्दी एब्जॉर्ब करती है हीट को, तो ये क्या होगा, यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा हो जाएगा, और यहाँ पे क्या होगा, टेम्परेचर कम होगा, वाटर क्या होता है टाइम लेता है, इतनी जल्दी हीट वार्म नहीं हो पाता, तो यहाँ का वाटर और टेम्परेचर जो होगा वो कम होगा, यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होगा। टेम्परेचर अगर ज़्यादा होता है तो वहाँ पर क्या होते हैं, विंड क्या होती है, राइज करती है, है ना, विंड राइज करती है, विंड वार्म हो जाएगी, ये ऊपर चली जाएगी कन्वेक्शन की वजह से, तो यहाँ पे होगा लो प्रेशर बन जाता है, लो प्रेशर एरिया हो जाता है, और यहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है आपका वाटर बॉडी है, तो यहाँ पे होगा हाई प्रेशर एरिया होगा, तो
विंड क्या करेगी, विंड कैसे मूवमेंट करेगी, हाई प्रेशर टू लो प्रेशर एरिया हमेशा फ्लो करती है, तो यहाँ आपको सी ब्रीज देखने को मिलती है, कोस्टल एरियाज में सी ब्रीज देखने को मिलती है विच आर कूल्स इन नेचर, राइट। तो इस तरीके से विंड क्या कर रही है, डिस्ट्रीब्यूट कर रही है टेम्परेचर को, यहाँ से क्या कर रही है कूल विंड हाई प्रेशर टू लो प्रेशर एरिया मूव कर रही है, यहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा है लेकिन यहाँ पे कूल विंड कर रही है, तो यहाँ पे क्या कर रही है थोड़ा सा कूल डाउन कर देगी टेम्परेचर को। सो विंड का काम क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ टेम्परेचर। तो विंड विल ऑल्सो अफेक्ट द सॉइल टेम्परेचर। देन वी हैव इवेपोरेशन, इवेपोरेशन से भी क्या होगा, अगर सॉइल टेम्परेचर कैसे अफेक्ट करता है, इवेपोरेशन क्या होगा, तो सारा का सारा जो सॉइल मॉइस्चर होगा दैट विल इवेपोरेटेड, और सॉइल मॉइस्चर नहीं है तो ऑब्वियसली जो टेम्परेचर होगा वो ज़्यादा हो जाएगा। कंडेंसेशन का काम क्या होगा, कंडेंसेशन होगा फिर क्या उसके बाद ही प्रेसिपिटेशन होगा, रेनफॉल होगी, तो रेनफॉल होगी तो ऑब्वियसली द सॉइल टेम्परेचर वुड फॉल डाउन, सो ऑल दीज फैक्टर्स वुड अफेक्ट द टेम्परेचर ऑफ द सॉइल। ऑलराइट, so this was all about the today's session. I hope everything is clear. In case you have any doubts, you can comment in the comment section. All right, so yeah, we'll see you in the next session. Till then, keep working hard, keep studying, all the best.